एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली आगामी 7 दिन जाए लगी वर्षा। ओडिशा रे 20टी जिले में बिजुली घड़घड़ी को नहीं अलर्ट जारी कर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेज ओडिशा रे केबे वर्षा रही जानतु। तेबे यहां नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर कौन कौन अलर्ट जारी कर संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखु, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाइपर। तेबे लेट न कर चलतु खबर उपर नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली आगामी 7 दिन जाए ओडिशा रे लगी वर्षा। राज्य में अधिकांश स्थान में हालुकरू मध्यम धरण वर्षा हेब बोली पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर आकलन कर सतर्क सूचना जारी कर पाणीपाग विभाग। राज्य उपरे वर्तमान कौन पाणीपागर नियम को सक्रिय नथिले किछि धारणा वर्षा लगी रहिबो। तेबे सेपटे वर्षा हेउथिले अनेक स्थान में एबे भी गरम एवं गुळुगुळी अनुभूत हेउछि। आगामी 3 घंटा बिजली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा को नहीं सतर्क जारी करछे पाणीपाग विभाग। एने 7 जिला को वार्निंग जारी होइछे ऑरेंज वार्निंग। तेबे पुरी, केन्द्रापड़ा, भद्रक, बालेश्वर, खोर्धा, कटक एवं जगतसिंहपुर रे येलो वार्निंग जारी कर दैछे पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर। एहि सब जिलावासी को सतर्क रहबाकू परामर्श दे दैछे। बाहर थिबा लोकमानकू सुरक्षित स्थान को जीवाकू पाणीपाग विभाग पक्षर परामर्श दे दैछे। तेबे सेपटे उत्तर बंगोपसागर और तार पार्श्ववर्ती अंचल में लघुचाप सृष्टि नहीं आकलन कर राज्य में अनेक स्थान में वर्षा होवार संभावना रही। आज मालकानगिरी जिला, कोरापुट, रायगड़ा, नवरंगपुर, गजपति, गंजाम, कलाहांडी, कंधमाल, नुआपड़ा, बलांगीर, बौद्ध, नयागढ़, खोर्धा, पुरी, सोनपुर, बरगड़, संबलपुर, अनुगुल, ढेंकानाल, केन्दुझर, मयूरभंज, देवगढ़, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा जिले में हालुकारू मध्यम धरण वर्षा होवार संभावना रही। सेपटे 8 तारिख में सारा राज्य में हालुकारू मध्यम धरण वर्षा होवार संभावना रही। सेहीपरि 9 तारिख में मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, नवरंगपुर, कलाहांडी, कंधमाल, नुआपड़ा, बलांगीर, बौद्ध, सोनपुर, बरगड़, संबलपुर, अनुगुल, ढेंकानाल, केन्दुझर, मयूरभंज, देवगढ़, सुंदरगढ़, कटक, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, जाजपुर, भद्रक, झारसुगुड़ा एवं बालेश्वर जिले में हालुकारू मध्यम धरण वर्षा होवार संभावना पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। तेबे काहेकि कमुनी गुळुगुळी। राज्य में अनेक स्थान में हालुकारू मध्यम धरण वर्षा हेउथिले एबे भी अनेक स्थान में पारद एवं उपर मुहां होइछि। गतकाली अनेक स्थान में गरम गुळुगुळी होउथिला बेले झारसुगुड़ा सबुठारु उत्तप्त सहर रहिथिला, जेउठारे सर्वाधिक 36.4 डिग्री सेल्सियस तापमात्रा रेकर्ड कर दैछे। सेहीपरि भुवनेश्वर में 35.5 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर दैथिला बेले कटक रे 33.6 डिग्री सेल्सियस तापमात्रा रेकर्ड कर दैछे। सेतिबे आपण माने अलर्ट रहंतु। तेबे आपण माने के जिल्लारू आम वीडियो को देखुचंती, आपण अंचल में वर्षार परिमाण केबल रहिछे वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करी जणांतु। तेबे एहा थिला आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपण मानको भल लागि थाए ताले वीडियो को लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित वीडियोटी को अधिक अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करंतु। जदि हम चैनल रे आपण नछंती प्रथम थर पय हम चैनल रे आपण वीडियो देखुचंती ताले चैनल टिके सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऊपर ऑन कर रखंतु, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाइ परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट, मिलन, ओडिशा।